go inside. थाईलैंड दुनिया की एक बहुत ही मशहूर जगह है। पूरे विश्व में थाईलैंड का एक अलग ही रूप देखा गया है और ये पहली बार है कि भगवान ने अपना एक विकराल रूप दिखाया है। ज़्यादा अधिक पाप होने के कारण देखिए आप थाईलैंड में क्या हुआ है और आगे क्या हो सकता है। प्रे फॉर थाईलैंड।แผ่นดินไหว โอ้ โอ้ Can you send? เดี๋ยว